गाइस छोटे छोटे स्पीकर सुन के मन भर गया था, तो हमने मंगा लिया 8-8 इंच की बेस ट्यूब। इसमें लगा हुआ है 8 इंच का वूफर, जो कि निकालता है बहुत ही शानदार हाई फ्रीक्वेंसी और मिड फ्रीक्वेंसी। अब चेक करते हैं कितना हैवी बेस निकालता है, क्या ये हमारे रूम को हिला पाएगा। ये आता है A1 ब्रांड की तरफ से। इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। इसमें हमें 2 बेस ट्यूब मिलती हैं, एक जिसमें वूफर लगा हुआ है और पीछे की साइड इसमें ट्वीटर लगा हुआ है। इसका वूफर सेक्शन और ये है इसका ट्वीटर सेक्शन। दूसरी बेस ट्यूब भी निकाल लेते हैं। इसको हम बजाने वाले हैं टेली साउंड के 4440 डबल IC वाले एम्पलीफायर से। तो फटाफट से मैं इसकी वायरिंग कर लेता हूँ। गाइस अब करते हैं इसका ऑडियो टेस्ट। FM mode.